بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم. مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں نے پچھلا لیکچر سنا ہوگا. اس لیکچر میں ہم ایک کمپریہنسو کوسچن سالو کریں گے اور اس سے سمجھنے کی کوشش کریں گے کہ اسٹیٹمنٹ آف کیش فلوز کیسے پریپیئر ہوتی ہے انڈر ڈائریکٹ اپروچ اینڈ انڈر دی انڈائریکٹ اپروچ. اس سے پہلے ایک پوائنٹ اور میں ڈسکس کرنا چاہتا ہوں، وہ ہے نان کیش ٹرانزیکشن سے متعلق. بزنسز جو ہیں وہ سم ٹائمس انویسٹنگ اور فائنینسنگ کر رہے ہوتے ہیں ایک ہی وقت میں، اور اس میں جو ہے وہ کیش افیکٹ نہیں ہو رہا ہوتا. فار ایگزامپل، اگر آپ کوئی پلانٹ پرچیز کرتے ہیں اور پارشل پیمنٹ کرتے ہیں اس کے اگینسٹ، تو اس پارشل پیمنٹ، فار ایگزامپل آپ نے 1 ملین کا پلانٹ تھا اور آپ نے 1 ملین میں سے آپ نے 0.5 پے کر دیا، تو باقی جو ریمیننگ 0.5 تھا ملین تھا، اس کو آپ نے اس کو یا تو نوٹ ایشو کر دیا یا آپ نے اس کو جو ہے وہ اسٹاک ایشو کر دیا، شیئر ایشو کر دیا. اب جو آپ نے نوٹ ایشو کیا ہے، آبویس ہے کہ وہ کیش پیمنٹ تو نہیں ہے. اس لیے جو آپ نے اپنے شیئر ایشو کیے ہیں اس کے اگینسٹ، وہ بھی کیش پیمنٹ نہیں ہے. اور اسٹیٹمنٹ آف کیش فلوز ہمیں یہ کہتی ہے کہ آپ نے صرف کیش ٹرانزیکشن، جو آپ نے کیش پے کیا ہے، آؤٹ فلو ہوا ہے، اس کو آپ نے جو ہے وہ اسٹیٹمنٹ آف کیش فلوز میں جا کے انکارپوریٹ کرنا ہے. اور جو نان کیش ٹرانزیکشنس ہیں وہ اسٹیٹمنٹ آف کیش فلوز کی جو باڈی ہے اس کے اندر آپ اس کو انکارپوریٹ نہیں کرتے. لیکن اسٹینڈرڈ ہمیں یہ کہتے ہیں کہ جو نان کیش ٹرانزیکشنز ہوتی ہیں ان کو آپ نے جب اسٹیٹمنٹ آف کیش فلوز پریپیئر ہو جاتی ہے تو اس کے نیچے آپ نے ایک اسکیڈول دینا ہے جو کہ نان کیش ٹرانزیکشنس تھے. تو یہ ایک پوائنٹ تھا جو کہ شاید ہمارا لاسٹ ٹائم ڈسکس نہیں ہوا تھا، تو اس کے لیے اسٹیٹمنٹ آف کیش فلوز پریپیئر کر لیتے ہیں. تو اس کے ہم سمری ایک دے دیتے نان کیش ٹرانزیکشنس کی کہ میں اس میں کون کون سی نان کیش، کس اماؤنٹ کی نان کیش ٹرانزیکشنس تھے. یہ کوشچن ہے جو کہ اسٹیٹمنٹ آف کیش فلو سے ریلیونٹ ہے، اور اس ڈیٹا کو ہم نے یوز کر کے اسٹیٹمنٹ آف کیش فلوز کو پریپیئر کرنا ہے. ایک کافی بڑا کوشچن ہے، کمپریہنسو کوشچن ہے، تو اس سے ہم کافی کچھ اس میں ہمیں دو چیزیں دی ہیں انہوں نے، ایک کمپیریٹو بیلنس شیٹ ہے اور ایک انکم اسٹیٹمنٹ اور ریٹینڈ ارننگس ہے. دوسرا ایک ادر انفارمیشن ہمیں پرووائڈ کی ہے جو کہ 1 سے 7 آپ کو نظر آ رہے ہوں گے. 1 سے لے کے 7 تک ڈفرینٹ ہمیں انہوں نے بتایا کہ کیا کیا ٹرانزیکشنس ہوئی. سب سے پہلے ہم بیلنس شیٹ اور انکم اسٹیٹمنٹ دیکھ لیتے ہیں. یہ اپیکس کارپوریشن ہے، اس کا ڈیٹا ہمارے پاس گیون ہے 31 December 1989 کا. دو بیلنس شیٹس ہمیں گیون ہیں دو ڈفرینٹ پوائنٹ آف ٹائمس کے اوپر، اور جو اسٹیٹمنٹ آف کیش فلوز ہم پریپیئر کریں گے وہ 1990 کے لیے ہوگی. سب سے پہلے ایسٹس آتے ہیں، اس میں کرنٹ ایسٹس، سب سے پہلے کیش اینڈ کیش ایکویلنٹس، اس کے بعد اکاؤنٹس ریسیویبلس، پھر انوینٹری، پھر پری پیڈ ایکسپنسز. تو ٹوٹل کرنٹ ایسٹس ہوگی ہمارے پاس. اس کے بعد لانگ ٹرم اسٹاک انویسٹمنٹ ایٹ کاسٹ وچ از لیس دین دی مارکیٹ ویلیو. پراپرٹی، پلانٹ اینڈ اکوپمنٹ میں ہمارے پاس بلڈنگس ہے، اس کے نیچے ایکومیونٹی ایپسیشن بلڈنگس اکوپمنٹ ہے، پھر ایکومیونٹی ایپسیشن اکوپمنٹ ہے، پھر لینڈ ہے، اس کے بعد ٹوٹل پراپرٹی، پلانٹ اینڈ اکوپمنٹ ہے، ٹوٹل ایسٹس ہمارے پاس آ گئے. دوسرا سیکشن ہے لائبلٹیز اینڈ اسٹاک ہولڈرز اکوٹی کا، اس میں کرنٹ لائبلٹیز، اکاؤنٹس پیبل آ جاتے ہیں، اس میں اکروڈ ایکسپینسز ہیں، ٹوٹل کرنٹ لائبلٹیز آ گئی. پھر لانگ ٹرم لائبلٹیز میں نوٹ پیبل ہے ڈیو January 1, 1993، یعنی ایک نوٹ ایشو ہے جو کہ ڈیو ہے 1993 میں، آپ نے پیمنٹ کرنی ہے January 1, 1993 کو. اسی طرح بانڈس پے بل ہے ڈیو July 1, 2003، یعنی یہ جو بانڈ ہم نے ایشو کیا تھا یہ ہم نے پے کرنا ہے July 1, 2003، یعنی آگے فیوچر کے اندر. ٹوٹل لانگ ٹرم لائبلٹیز آ جائیں گی. اس کے بعد اسٹاک ہولڈر اکوٹی سیکشن ہے، اس میں کامن اسٹاک $5 پار ویلیو کے اوپر اس کی جو ویلیو بتائی ہے، پیڈ کیپٹل ایکسس آف پار ویلیو، کہ اس کو ہم نے پار سے اوپر جو بیچا ہے اس کا جو ڈفرینس ہے وہ پیڈ کیپٹل ایکسس آف پار ویلیو میں کچھ ہو رہا ہے. اس کے بعد ریٹین ارننگس ہے، اور اس کے بعد ہم لکھتے ہیں ٹوٹل اسٹاک ہولڈرز اکوٹی، اور اس کے بعد آ جاتا ہے ٹوٹل لائبلٹیز اینڈ اسٹاک ہولڈرز اکوٹی. اس کے بعد ہمیں اس کی انکم اسٹیٹمنٹ گیون ہے، یہ اسٹیٹمنٹ آف انکم ہے اور ریٹین ارننگس بھی ہے فار دی ایئر اینڈڈ December 31, 1990. سب سے پہلے نیٹ سیلس اور اس کی اماؤنٹ آ گئی، اس کے بعد کاسٹ آف گڈ سولڈ ہے، اس کے بعد گراس پروفٹ سیلز ہے،
उसके बाद ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस अदर देन डेप्रिसिएशन, इसमें से डेप्रिसिएशन एक्सक्लूड है, उसके बाद नीचे डेप्रिसिएशन एक्सपेंस है, उसके बाद टोटल ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस है। इस क्वेश्चन में और जो हमने पहले इलस्ट्रेशन किसी की थी उसमें थोड़ा सा डिफरेंस है। अगर आप ये देखें तो यहाँ पे ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस जो है वो टोटलिटी में गिवन है, उसकी लिस्ट गिवन नहीं है, जबकि वहाँ पे हमने जो इलस्ट्रेशन की थी लास्ट टाइम उसमें हमने हमारे पास ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस की लिस्ट थी। तो ऐसा भी हो सकता है कि आपको वो पूरी लिस्ट गिवन हो, और ऐसा भी हो सकता है कि आपके पास टोटल आपको ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस बता दे रहे हैं। अगर टोटल ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस होंगी तो फिर उसकी ट्रीटमेंट कैसे होगी वो मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। उसमें से लेस करें तो हमारे पास आ जाता है ऑपरेटिंग इनकम, उसके बाद अदर रेवेन्यूज गेन्स एक्सपेंसेस एंड लॉसेस, इसमें डिविडेंड्स एंड इंटरेस्ट रेवेन्यू हमारा अदर सोर्स ऑफ इनकम था वो हमने रिसीव किया 36,000। उसके बाद गेन ऑन सेल ऑफ इन्वेस्टमेंट है, हमने इन्वेस्टमेंट जो हमने की थी उसको हमने जब बेचा तो हमें उसको प्रॉफिट हुआ। इंटरेस्ट एक्सपेंस है, हमने इंटरेस्ट पे किया है 92,000। लॉस ऑन सेल ऑफ इक्विपमेंट गिवन है, इसके बाद नेट अदर रेवेन्यू एंड गेन्स है, उसके बाद इनकम बिफोर इनकम टैक्सेस, फिर उसके बाद इनकम टैक्स एक्सपेंस जो हमने पे एक्सपेंस हुआ और नेट इनकम आ, उसके बाद रिटेन अर्निंग जनरली फर्स्ट बैलेंस इसमें आप इसको ऐड करते हैं, ये टोटल हमारे पास अवेलेबल इनकम आ गया। इसमें से हमने कैश डिविडेंड्स जो हमने पे किए थे इस दफ़ा वो लेस किया तो हमारे पास रिटेन अर्निंग दिसंबर 31 की आ गई 687,000 जो क्लोजिंग बैलेंस है। तो हमारे पास इनकम स्टेटमेंट की फॉर्म इंफॉर्मेशन है, बैलेंस शीट तो हमें गिवन है उसकी फॉर्म में हमारे पास इंफॉर्मेशन है, और एक इंफॉर्मेशन हमारे पास अदर इंफॉर्मेशन है जो कि हमें शायद समझ में ना आए इनकम स्टेटमेंट को देख के और बैलेंस शीट को देख के, तो उसको फर्दर एक्सप्लेन करने के लिए हमेशा अदर इंफॉर्मेशन दी जाती है ताकि हम उसको आसानी से समझ सकें कि क्या इसमें जो चीज़ें हैं वो उस क्लैरिटी के साथ समझ आए कि क्या पेमेंट हुई है क्या पेमेंट नहीं हुई है। तो उसके लिए एक अदर इंफॉर्मेशन हमें अलहदा से प्रोवाइड की जाती है। तो इसमें सबसे पहले लिखा है न्यू विंग वॉज एडेड टू द बिल्डिंग एट अ कॉस्ट ऑफ $600,000 कैश, यानी जो बिल्डिंग हमने इस जो इसमें आ रही है जो परचेज की है वो उसकी जो कॉस्ट थी वो $600,000 थी और उसको अगेंस्ट हमने कैश पे किया। न्यू विंग वॉज एडेड टू द बिल्डिंग एट अ कॉस्ट ऑफ $600,000 कैश। सेकेंड है न्यू इक्विपमेंट वॉज परचेज एट अ कॉस्ट ऑफ $337,000, उसकी कैश पेमेंट है $87,000 और हमने नोट पेबल इशू हुआ है $250,000 ड्यू January 1, 1993 वर गिवन इन एक्सचेंज। तो ये नॉन कैश ट्रांजेक्शन है जो कि बैलेंस शीट में हमें शो भी हो रही थी। थर्ड है इक्विपमेंट विद बुक वैल्यू ऑफ $100,000 वॉज सोल्ड फॉर $92,000 कैश, ये जो इक्विपमेंट था ये $100,000 उसकी बुक वैल्यू शो हो रही थी लेकिन हमने उसको जो बेचा है वो $92,000, मतलब 100 में से 92 लेस करें तो 8,000 का हमें लॉस होता है। लॉन्ग टर्म स्टॉक इन्वेस्टमेंट्स वर सोल्ड फॉर $274,000 कैश, ये लॉन्ग टर्म स्टॉक इन्वेस्टमेंट थी जो हमने बैलेंस शीट में शो हो रही थी एट कॉस्ट, उसको हमने सेल किया है $274,000 का। बॉन्ड्स पेबल ऑफ $150,000 वर इशूड फॉर कैश एट पार, बॉन्ड्स हमने इशू किए $150,000 के। इसी तरह एन एडिशनल 30,000 शेयर ऑफ $5 पार वैल्यू कॉमन स्टॉक वर इशूड फॉर $259,500 कैश, हमने 30,000 शेयर्स इशू किए हैं जिनकी पार वैल्यू $5 है और वो अमाउंट बता रहे हैं कि $259,500 कैश हमें इसके अगेंस्ट रिसीव हुआ। कैश डिविडेंड्स हमने पे किए $174,000 के। सबसे पहले हमने ये आइडेंटिफाई करना होता है, जब भी हमारे पास अदर इन्फॉर्मेशन आए तो क्योंकि हमने टाइम सेव करना होता है क्वेश्चन सॉल्व करते हुए, तो हमने सबसे पहले ये आइडेंटिफाई करना होता है कि ये ट्रांजेक्शन जो अदर इन्फॉर्मेशन में गिवन है ये ट्रांजेक्शन इन्वेस्टमेंट की है फाइनेंसिंग की है ऑपरेटिंग की है। तो अगर इक्विपमेंट अगर बिल्डिंग हमने परचेज की है तो परचेज ऑफ बिल्डिंग जो है ये इन्वेस्टिंग एक्टिविटी कहलाती है, तो हम वहाँ लिखेंगे इन्वेस्टिंग एक्टिविटी, इन्वेस्टिंग एक्टिविटी, या हम सिंपल आई भी लिख सकते हैं। इसी तरह न्यू इक्विपमेंट वॉज परचेज्ड,
इक्विपमेंट अगेन अगर हमने परचेज किया है तो इट इज इन्वेस्टिंग एक्टिविटी, और हम सिंपल आई लिख सकते हैं। अच्छा, ये परचेज किया है तो आउटफ्लो होगा, इनफ्लो होगा, अगर आप इसको वो लिख सकते हैं कि आउटफ्लो है, यहाँ पे भी इनफ्लो है आउटफ्लो है, तो आप इसको साथ वो लिख सकते हैं। सिर्फ ये इसलिए है ताकि आप जब इसको सॉल्व करने लगे तो आपके लिए आसान हो जाए कि इसको हमने कहाँ पे प्लेस करना है। इक्विपमेंट जो है वो बेचा है आपने, तो ये आपका ये भी इन्वेस्टमेंट में आता है, और ये आपका कैश रिसीव होगा तो ये इनफ्लो में आएगा। ये लॉन्ग टर्म स्टॉक इन्वेस्टमेंट्स, क्योंकि अपने नाम से जाहिर है कि ये इन्वेस्टमेंट्स हैं, ये आपने बेची हैं और आपको जो कैश रिसीव हुआ है वो आपको 274,000 डॉलर्स का, तो ये आपका इन्वेस्टमेंट है और आपका इनफ्लो। बॉन्ड्स पेबल ऑफ 150,000 डॉलर्स वर इशूड फॉर कैश एट पार। आपने बॉन्ड इशू किए 150,000 डॉलर्स के और आपको कैश रिसीव हुआ है 150, तो ये आपके बॉन्ड जब आप इशू करते हैं तो इट मीन्स कि आप फाइनेंसिंग कर रहे हैं, तो आप एफ लिख सकते हैं इसको, और क्योंकि रिसीव हुआ है तो आप इसका ये आपका इनफ्लो हो जाएगा। 30,000 डॉलर्स कॉमन स्टॉक आपने सेल किया था और आपने अमाउंट रिसीव की इसके अगेंस्ट, तो जब आप शेयर इशू करते हैं तो ये भी हमारी फाइनेंसिंग एक्टिविटी का पार्ट है, और क्योंकि हमें कैश रिसीव हो रहा है तो ये हमारा इनफ्लो होगा। डिविडेंड अगर हम पे कर रहे हैं तो डिविडेंड की जो पेमेंट है, और अगर आपको याद हो तो ये भी फाइनेंसिंग का पार्ट है, जब आप पे करते हैं तो ये फाइनेंसिंग, और पे किया है तो ये आउटफ्लो होगा। और सेकंडली अगर डिविडेंड रिसीव करें तो फिर वो ऑपरेटिंग में आता है, और अगर डिविडेंड पे किया जाए तो वो आपकी फाइनेंसिंग का पार्ट बनता है। तो ये आपने याद रखने है इसका स्ट्रक्चर को, कि कौन सा आइटम जो है वो किस हेडिंग के अंडर आता है। ये ना हो कि आप फाइनेंसिंग को इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में डाल दें और इन्वेस्टिंग की जो है वो आप ऑपरेटिंग में उसको प्लेस कर दें, तो उससे ये होगा कि आंसर तो आपका नेट कैश फ्लो नीचे जो लास्ट में आएगा वो तो ठीक होगा, लेकिन आपका क्वेश्चन गलत होगा, क्योंकि इसमें अगर आपने प्लस माइनस ठीक किया तो आपका जो एंड आंसर होगा वो तो ठीक होगा, लेकिन क्वेश्चन आपका गलत होगा। इन इंफॉर्मेशन को यूज करते हुए अब हमने स्टेटमेंट ऑफ कैश फ्लोज प्रिपेयर करनी है अंडर द डायरेक्ट मेथड। सबसे पहले ये आपकी आ गई है स्टेटमेंट ऑफ कैश फ्लोज फॉर द ईयर एंड दिसंबर 31st 1990। आपको याद होना चाहिए कि आपका पहला सोर्स क्या है इनफ्लो का ऑपरेटिंग के अंदर, क्योंकि सबसे पहली जो एक्टिविटीज आएंगी वो कैश फ्लोज फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटीज आएंगी। तो हमें हमें याद है कि कैश रिसीव फ्रॉम कस्टमर्स सबसे पहले हमने ऑपरेटिंग के अंडर लिखना है। अब वो कैश रिसीव फ्रॉम कस्टमर्स हमें ऑब्वियस है कि उसको डिटरमिन भी करना पड़ेगा, और ये जो स्टार्ट करेंगे स्टेटमेंट ऑफ कैश फ्लोज, ये इनकम स्टेटमेंट के जो जहाँ पे सेल्स लिखी होंगी वहाँ से स्टार्ट करेंगे। यहाँ पे आगे नेट सेल्स, सबसे पहले नेट सेल्स लिखी होती हैं, वहाँ से ये क्वेश्चन स्टार्ट होगा। तो ये अमाउंट लिखी हुई है आपके पास 69,30,000, तो इसको आप सबसे पहले एक तो ये आइटम यूज़ करेंगे, और दूसरा बैलेंस शीट में हम जाएंगे और वहाँ पे अकाउंट्स रिसीवेबल्स में हम लिखे होंगे ओपनिंग बैलेंसेस और क्लोजिंग बैलेंस। तो आपको याद होना चाहिए कि कैश रिसीव फ्रॉम कस्टमर्स जब हम निकालते हैं तो क्रेडिट सेल्स, यहाँ पे अज्यूम हम ये कर रहे हैं कि सारी सेल्स क्रेडिट पे, तो हम इस क्रेडिट सेल्स में ऐड करते हैं ओपनिंग अकाउंट रिसीवेबल्स और लेस करते हैं क्लोजिंग अकाउंट रिसीवेबल्स। तो यहाँ पे एक्रूअल बेस्ड सेल्स हमारे पास आ गई, उसमें से हम उसमें हमने ऐड किया है ओपनिंग अकाउंट रिसीवेबल्स को और लेस कर दिया है एंडिंग अकाउंट रिसीवेबल्स को। हमारे पास क्या चीज आ जाएगी, कैश रिसीव्ड फ्रॉम कस्टमर्स। ऑपरेटिंग एक्टिविटीज़ के इनफ्लोज में जो सबसे पहला जो
इंफॉर्मेशन जो आइटम हम लिखते हैं वो है कैश रिसीव्ड फ्रॉम कस्टमर्स। तो सबसे पहले हम जो कैलकुलेट करेंगे वो ये आ जाएगा, और ये हमारी वर्किंग कहलाएगी, ये वर्किंग, ये वन कहलाएगी, फर्स्ट वर्किंग। और यहाँ पे लिखा होगा कैश रिसीव फ्रॉम कस्टमर्स, ये वर्किंग W1, यानी ये आपकी वर्किंग फर्स्ट होगी, W1। इसके बाद हमारे पास इनफ्लो का कौन कौन से सोर्सेज हैं, दो सोर्सेज और हमने देखे थे उसमें, एक इंटरेस्ट है और दूसरा डिविडेंड है। अब उसके लिए हम जो है उसको ढूंढेंगे कि वो कहाँ पे है। तो ऑब्वियस है कि सबसे पहले हम आएंगे जो हमारा इनकम स्टेटमेंट है, तो वहाँ पे कहीं पे लिखा होगा अदर रेवेन्यूज में कि हमने इंटरेस्ट अर्न किया है। तो यहाँ पे लिखा है डिविडेंड्स एंड इंटरेस्ट रेवेन्यू, दोनों को जॉइंटली लिखा है, जो अमाउंट बनती है 36,000। क्या डिविडेंड इंटरेस्ट रेवेन्यू के अगेंस्ट कोई ऐसी अमाउंट है जो हमें रिसीव नहीं हुई? अगर वो नहीं हुई है तो बैलेंस शीट की लाइबिलिटीज में लिखा होगा कहीं पे अक्रूअल्स की फॉर्म में, अक्रूअल अक्रूड इंटरेस्ट एंड डिविडेंड लिखा होगा, अक्रूड इंटरेस्ट लिखा होगा। अगर अक्रूड इंटरेस्ट नहीं लिखा हो तो इसका मतलब ये हो गया कि ये जो शो हो रहा है यहाँ पे डिविडेंड इंटरेस्ट रेवेन्यू, तो ये 36,000 हमने रिसीव कर लिया, ये सारे सारे कैश में हमने रिसीव कर लिया। अगर रिसीव नहीं किए होंगे तो अक्रूवल्स में कहीं पड़े होंगे, और वो कहाँ पे होते हैं अक्रूवल्स, वो आपकी करंट लाइबिलिटीज के नीचे कहीं लिखे होंगे। अगर वहाँ पे नहीं लिखे हुए अक्रूड इंटरेस्ट, इट मीन्स कि ये जो अमाउंट शो हो रही है इनकम स्टेटमेंट में, ये हमने एज इट इज कैश के अंदर रिसीव कर लिया। तो यहाँ लिखा होगा कैश रिसीव फ्रॉम इंटरेस्ट एंड डिविडेंड्स, और उसके सामने हमने अमाउंट लिखी है 36,000। इन दोनों को ऐड कर लें तो ये आ जाएगा कैश प्रोवाइडेड बाय ऑपरेटिंग एक्टिविटीज, ये दोनों कैश इनफ्लो से, तो कैश प्रोवाइडेड बाय ऑपरेटिंग एक्टिविटीज। इसमें से अब हम लेस करेंगे कैश पेड, तो सबसे मेजर सोर्स क्या था पेमेंट का, हमने जो फाइंड किया था वो था कैश पेड टू सप्लायर्स फॉर परचेजेस। तो सबसे पहले हम ये डिटरमिन करेंगे कि हमने कितना कैश पे किया है अगेंस्ट परचेजेस। उसके लिए सबसे पहले जो चीज़ फाइंड करेंगे वो क्रेडिट परचेज होंगे। तो जो सेकंड आइटम आता है नेट सेल्स के बाद, वो कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड है। तो कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड हमें गिवन है, क्या हमें कहीं पे परचेजेस गिवन है? हमें परचेजेस कहीं पे गिवन नहीं। क्या अदर इंफॉर्मेशन में परचेजेस गिवन थी? नहीं थी। तो हम क्या करेंगे, हम सबसे पहले क्रेडिट परचेजेस निकालेंगे। क्रेडिट परचेजेस कैसे डिटरमिन करेंगे, उसके वही फार्मूला यूज करेंगे कि कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड ऐड कर देंगे एंडिंग, और लेस कर देंगे ओपनिंग इन्वेंट्री, तो हमारे पास आ जाएंगी क्रेडिट परचेजेस। उसकी हम वर्किंग करेंगे। वर्किंग में हमने देखा कि अक्रूअल बेसिस ऑफ कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड हमने लिखा, उसमें हमने ऐड करेंगे एंडिंग इन्वेंट्री और हमने लेस कर दी है ओपनिंग इन्वेंट्री, तो हमारे पास आ गया है क्रेडिट परचेजेस। तो अगर हम क्रेडिट परचेजेस आ जाएंगे, इनको फिर इसमें से ये माइनस करेंगे और इसको ऐड करेंगे, तो हमारे पास आ जाएगी यहाँ पे जो अमाउंट वो होगी क्रेडिट परचेजेस। उस क्रेडिट परचेजेस जो है, क्रेडिट परचेज करने से अकाउंट्स पेएबल जनरेट होते हैं। तो क्रेडिट परचेजेस के बाद हम जाके चेक करेंगे कि जो बैलेंस शीट है क्या वहाँ पे अकाउंट्स पेएबल के बैलेंस गिवन है ओपनिंग एंड क्लोजिंग में। तो यहाँ करंट लाइबिलिटीज में आ जाएं, तो यहाँ अकाउंट्स पेएबल के ओपनिंग और क्लोजिंग दोनों बैलेंसेस गिवन है। तो क्रेडिट परचेजेस में हम क्या चीज़ ऐड करेंगे और क्या चीज़ लेस करेंगे? क्रेडिट परचेजेस में हम ओपनिंग अकाउंट्स पेएबल को ऐड कर देंगे और क्लोजिंग अकाउंट्स पेएबल को, जो हमने पे इस साल नहीं हुए हैं, उसको हम उसमें से लेस कर देंगे। तो हमने इसमें ऐड कर दिए हैं ओपनिंग अकाउंट्स पेएबल और लेस कर दिया हमने
इसमें से एंडिंग अकाउंट्स पे। और हमारे पास आ गया कैश पेड टू सप्लायर्स फॉर परचेजेस, और ये अमाउंट हमने जाके ऑपरेटिंग एक्टिविटीज के आउटफ्लो में लिख दी कि कैश लेस कैश पेड टू सप्लायर्स फॉर परचेजेस, यहाँ पे लिख दिया वर्किंग टू, ये हमारी सेकंड वर्किंग है। इसके बाद कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड से निकलें अगर हम, तो इनकम स्टेटमेंट में अगर हम देखें तो कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड के बाद आते हैं ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस। ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस क्योंकि यहाँ पे लिस्ट नहीं है तो हम यहाँ पे ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस को ही यूज़ करेंगे। यहाँ पे डेप्रिसिएशन क्योंकि इन्होंने माइनस करके लिखी हुई है, और अगर ये हम अज्यूम कर लेते हैं कि अगर ये डेप्रिसिएशन यहाँ पे ऐड होती है इसके अंदर ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस के अंदर, तो फिर हमें क्या करना पड़ता है, तो डेप्रिसिएशन एक्सपेंस जो होती है वो नॉन कैश एक्सपेंस है और डायरेक्ट मेथड में हम उसको कंसिडर नहीं करते बिल्कुल भी। तो ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस में अगर ये ऐड होती और हमें ये गिवन होती कि इतनी डेप्रिसिएशन थी, हम ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस में से उसको लेस कर देते। लेकिन यहाँ पे क्योंकि ऑलरेडी वो उन्होंने बिफोर डेप्रिसिएशन दी है, तो हम ये जो ऊपर अमाउंट है ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस अदर देन डेप्रिसिएशन, इसको हम कैलकुलेशन में इस्तेमाल करेंगे। तो हम निकालना है कि कैश पेड स्क्वायर्स फॉर ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस। ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस अगर गिवन होंगे तो फिर आपको इंडिविजुअल अकाउंट्स की अक्रूवल्स और पे अक्रूवल्स गिवन नहीं होंगे, बल्कि वहाँ पे भी एक कंट्रोल अकाउंट गिवन होगा, सब्सिडी अकाउंट्स नहीं होंगे। तो यहाँ पे अगर हम आ जाएं करंट लायबिलिटीज़ में, तो यहाँ पे हमारे पास गिवन है एक्रूड एक्सपेंसेस, ठीक है। यहाँ पे ये नहीं लिखा कि एक्रूड इंटरेस्ट एक्सपेंस या एक्रूड सैलरी एक्सपेंस, ये चीज़ नहीं लिखी, यहाँ लिखा है एक्रूड एक्सपेंसेस। तो इसका मतलब है कि तमाम एक्सपेंसेस जो एक्रू हुए वो यहाँ ये कंट्रोल अकाउंट शो कर रहा है। इसी तरह जो हमारे पास करंट एसेट्स जाएँ तो हम देखेंगे कहीं प्रीपेड तो नहीं पड़े हुए, तो यहाँ पे प्रीपेड एक्सपेंसेस गिवन है, क्योंकि ये भी ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस एक कंट्रोल अकाउंट है। तो अगर कंट्रोल अकाउंट यूज होगा इनकम स्टेटमेंट में, तो फिर बैलेंस शीट में भी आपको कंट्रोल अकाउंट्स ही नजर आएंगे, तो यहाँ पे इसलिए उन्होंने लिखा है प्रीपेड एक्सपेंसेस। तो ये प्रीपेड एक्सपेंसेस की अमाउंट हमें गिवन है ओपनिंग और क्लोजिंग, और एक्रूड एक्सपेंसेस में हमारे पास वहाँ पे भी ओपनिंग और क्लोजिंग जो है एक्रूड एक्सपेंसेस के अमाउंट्स हमें गिवन है। तो इनको हम इनकॉर्पोरेट करेंगे टू फाइंड आउट हाउ मच कैश इज पेड टू सप्लायर्स फॉर ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस। सो वट वी हैव टू डू, हम क्या करेंगे, हम ऑपरेटिंग एक्सपेंसिस में क्या चीज़ ऐड करेंगे, पेबल्स की ट्रीटमेंट एक जैसी होती है। तो हम वर्किंग में आ जाएंगे और हम सबसे पहले लिखेंगे ऑपरेटिंग एक्सपेंसिस अदर देन डेप्रिसिएशन, हम लिख दिया। उसमें हम ऐड करेंगे, अगर प्रीपेड एक्सपेंसिस पहले यूज करें तो हम लेस करेंगे जो ओपनिंग बैलेंस प्रीपेड एक्सपेंस का होगा और ऐड कर देंगे उसके एंडिंग प्रीपेड एक्सपेंस। ये अक्रूवल्स के ऑपोजिट होगा हमेशा, मैं लास्ट टाइम आपको समझाया भी था कि कैसे ऐड होता है। तो इसका जो ऑपरेटिंग एक्सपेंस के अंदर जो प्रीपेड एक्सपेंस का जो क्लोजिंग बैलेंस होगा उसको हम ऐड करते हैं और ओपनिंग बैलेंस को हम लेस करते हैं, और जो अक्रूड एक्सपेंसेस होंगे उनके ओपनिंग बैलेंसेस ऐड होते हैं, ऐड हो जाएगा और लेस कर देंगे हम एंडिंग बैलेंस, और हमारे पास आ जाएगा कैश पेड टू सप्लायर्स फॉर ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस। प्रीपेड एक्सपेंस क्योंकि प्रीपे किया है, और ये जो प्रीपेड एक्सपेंस है, प्री पेमेंट का मतलब होता है कि आपने एडवांस में पेमेंट की है, तो जो क्लोजिंग बैलेंस इस साल जो क्लोजिंग है तो आपने प्री पेमेंट इस साल की थी, लेकिन ये इस साल का एक्सपेंस नहीं था, ये अगले साल का एक्सपेंस था, क्योंकि ये प्री पेमेंट एडवांस में होती है। तो अगर ये साल का एक्सपेंस नहीं था और ये एंडिंग में है और पेमेंट जबकि यहाँ पे हुई, तो यहाँ इस साल के ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस में शो नहीं हो रहा होगा, जबकि शो नहीं हो रहा, लेकिन जबकि हमने ये कैश पेमेंट की है, तो हमने ये देखा था कि स्टेटमेंट ऑफ कैश शो में हमने ये नहीं देखना कि ये एक्सपेंस किस अकाउंटिंग पीरियड से रिलेटेड है। अगर हमने उसकी पेमेंट इस अकाउंटिंग पीरियड में की है जहाँ पर हम स्टेटमेंट ऑफ कैश शो बना रहे हैं, तो हम उसको वहाँ पर कंसिडर करेंगे एज एन आउटफ्लो, इसलिए हमने उसको ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस में ऐड कर दिया, एक्सपेंसेस हमारे आउटफ्लोज होते हैं, तो हमने उसको यहाँ पे ऐड कर दिया। जो बिगिनिंग प्रीपेड एक्सपेंस था ये पिछले साल के एंडिंग बैलेंस है, यानी पिछले साल के एंड के ऊपर प्रीपेड एक्सपेंस का ये बैलेंस क्या था, इसका मतलब ये पिछले साल पेमेंट हुई थी और ये एक्सपेंस इस साल में बन जाएगा, यानी कन्वर्ट हो जाएगा। ये प्रीपेड एक्सपेंस आपका एसेट था,
ये इस साल का एक्सपेंस के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा, और ये अगर एक्सपेंस पे कन्वर्ट हो जाएगा जैसे कि उसको एडजस्ट किया होगा, तो एडजस्ट किया होगा तो ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस में शो हो रहा होगा, जबकि हमने इस साल इसकी पेमेंट नहीं की, तो इसलिए हम इसको फिर इसमें से लेस कर देंगे। हमारे पास आ जाएगा कैश पेड टू सप्लायर्स फॉर ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस, ये हमारी वर्किंग नंबर 3 थी। इसको हम जाके स्टेटमेंट ऑफ कैश फ्लोज में ऑपरेटिंग एक्टिविटीज में लिखेंगे, कैश पेड टू सप्लायर्स फॉर ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस। इसके बाद दोबारा इनकम स्टेटमेंट में आए, ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस हमने जो है वो पे कर दिए। डेप्रिसिएशन एक्सपेंस दोबारा से बता रहा हूँ कि जो डायरेक्ट मेथड होता है उसमें आप डेप्रिसिएशन एक्सपेंस को टोटली इग्नोर कर देते हैं, उसको आप कंसिडर नहीं करते क्योंकि एक नॉन कैश एक्सपेंस है और ये ऑलरेडी उन्होंने उसको सेपरेटली शो किया। उसके बाद आ जाए तो हमारे पास इंटरेस्ट एक्सपेंस, क्योंकि यहाँ पे गेन और सेल इन्वेस्टमेंट आ गया। उसके बाद आ गया इंटरेस्ट एक्सपेंस, इंटरेस्ट एक्सपेंस जो है वो यहाँ शो है 92,000। क्या इसके अगेंस्ट बैलेंस शीट में कहीं पे एक्रूड इंटरेस्ट या इंटरेस्ट पेबल के नाम से कहीं पे करंट लाइबिलिटीज में गिवन है कोई डाटा? कोई डाटा गिवन नहीं। इसका क्या मतलब हुआ? इसका क्लियरली यही मतलब है कि ये जो इंटरेस्ट एक्सपेंस है ये आपने पे कर दिया है, इसलिए अब आप इसकी कैलकुलेशन नहीं करेंगे बल्कि आप इसको डायरेक्टली लिखेंगे फॉर इंटरेस्ट एक्सपेंस, ये जो भी अमाउंट बनती है 92,000। यहाँ पे क्योंकि कंबाइन करके लिखा है तो हम इसको कंबाइन करके भी लिख सकते हैं और हम इसको सेपरेटली लिख सकते हैं। दूसरी चीज़ है टैक्स इनका। इसके बाद अगर एक्सपेंस देखें तो कोई भी नहीं है, उसके बाद आ जाए इनकम बिफोर टैक्स, उसके बाद आ गया इनकम टैक्स एक्सपेंस। तो टैक्स एक्सपेंस कितना है? 3,63,000 का। अब 363,000 अगर ये टैक्स है, अब हम जाके दोबारा बैलेंस शीट में चेक करेंगे करंट लाइबिलिटीज में कहीं पे इंटरेस्ट इनकम टैक्स पेबल तो नहीं लिखा? नहीं लिखा। इसका क्या मतलब हुआ? इसका क्लियरली यही मतलब है कि ये जो टैक्स एक्सपेंस शो हो रहा है ये एक्चुअली आपने इतना ही एक्सपेंस पे किया है। अगर इतना ही पे किया है तो हम इसको यहाँ पे 363,000 यहाँ पे हम वर्किंग में देखते हैं इसको। ये 240 इनकम टैक्स एक्सपेंस था असल में, ये थोड़ा सा ऊपर, ये इनकम टैक्स एक्सपेंस स्पेशली ये है 240, जो कि मुझे 363 नजर आ रहा था वो नेट इनकम है। तो ये 240,000 जो है, अगर हम इसको यहाँ से लाइन खींच ले सीधी तो ये इनकम टैक्स एक्सपेंस 240,000 है। तो 240,000 इनकम टैक्स एक्सपेंस और प्लस जो है वो आपका जो इंटरेस्ट एक्सपेंस था, इंटरेस्ट एक्सपेंस जो था आपका 92,000 था, इन दोनों को आप ऐड कर लें तो ये 332,000 बनता है। लेकिन आप के लिए मेरा एडवाइस यही है कि आप इसको अलहदा से लिखें, इंटरेस्ट एक्सपेंस लिखें 92,000 और फिर आप लिखें टैक्स इनकम टैक्स एक्सपेंस, ताकि शो हो कि कितना इंटरेस्ट पे किया और कितना टैक्सेस पे किया। इसके बाद क्या कोई ऐसी एक्टिविटी है जो कि ऑपरेटिंग में आ सकती है? क्योंकि इनकम टैक्स एक्सपेंस के बाद तो सीधा नेट इनकम आती है और उसके बाद रिटेन अर्निंग, कैश डिविडेंड है। कैश डिविडेंड जो होते हैं वो फाइनेंसिंग का पार्ट होते हैं, वो ऑपरेटिंग का पार्ट नहीं होते। तो यहाँ पे ऑपरेटिंग एक्टिविटीज़ का आउटफ्लो जो है वो, इसका मतलब है कि हमने कंप्लीट कर लिया। ये आ गया कैश डिस्पर्स्ड फॉर ऑपरेटिंग एक्टिविटीज़, तो ये टोटल अमाउंट जो आउटफ्लो बनती है वो यहाँ पे आ जाएगी। उसके बाद हम लिखा नेट कैश फ्लो फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटीज़ और ये आ जाएगी हमारे पास 249,500। तो ये नेट कैश फ्लो हमने ऑपरेटिंग एक्टिविटी से रिसीव किया, यानी इनफ्लो में से हमने इस आउटफ्लो को माइनस किया तो हमारे पास आ गया 249,500। हमारी ऑपरेटिंग एक्टिविटीज जो है वो यहाँ पे
कंप्लीट हो गई, उसके बाद हम देखेंगे कैश फ्लोज फ्रॉम इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज। कैश फ्लोज फ्रॉम इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज। इन्वेस्टिंग की तरफ मैं अगर देखूं बैलेंस शीट में, तो ये टोटल करंट एसेट्स के बाद लिखा है लॉन्ग टर्म स्टॉक इन्वेस्टमेंट। और लॉन्ग टर्म स्टॉक इन्वेस्टमेंट में यहाँ पे 1989 में बैलेंस था 400,000 का, जो कि रिड्यूस होके 250,000 रह गया। इट मीन्स कि वी हैव सोल्ड $150,000 ऑफ लॉन्ग टर्म स्टॉक इन्वेस्टमेंट। लेकिन हमें ये नहीं पता है कि ये उसकी कॉस्ट है, हमें ये नहीं पता कि मार्केट में वो कितने पे सेल हुए। वो इन्फॉर्मेशन हमें अदर से मिलेगी, जहाँ पे अदर इन्फॉर्मेशन होगी वहाँ पे लिखा होगा कि आपने स्टॉक जो है वो कितने का बेचा है। तो अगर हम फोर्थ पॉइंट पॉइंट पे आए, तो वहाँ पे लिखा है लॉन्ग टर्म स्टॉक इन्वेस्टमेंट्स वर सोल्ड फॉर $274,000 कैश। ठीक है, तो ये जो $150,000 की कॉस्ट थी, और ये सेल कितने का हुआ, ये $274,000 का हुआ, यानी कि इसके ऊपर गेन हुआ। ये कितना गेन बनता है 150 के ऊपर, ये आपको शो होगा कहाँ पे, गेन ऑन सेल ऑफ इन्वेस्टमेंट। ठीक है, $124,000। तो आप 274 था और 150,000 की कॉस्ट थी, तो जो गेन ऑन सेल ऑफ इन्वेस्टमेंट है वो आपको इनकम स्टेटमेंट में भी शो होगा। अगर हमारे पास अदर इन्फॉर्मेशन ना भी होती तो हम इसको इनकम स्टेटमेंट में जाकर देख सकते थे कि कहीं ये गेन पे हुआ है या हमें लॉस हुआ। तो अगर हमें गेन हुआ है तो यहाँ पे लिखा होगा कि जितना गेन हुआ, तो 150 की कॉस्ट थी और गेन उसकी 124 है, तो दोनों को ऐड कर लें तो ये 274,000 बनते हैं। मतलब हमें जो जो प्रोसीड्स मिली होंगी, यानी कैश जो हमने रिसीव किया है, इट इज़ अबाउट $274,000। तो ये इन्वेस्टिंग एक्टिविटी है। अब हम इसको इन्वेस्टिंग में जाके स्टेटमेंट ऑफ कैश फ्लो में लिखेंगे कि हमने कितना कैश रिसीव किया। The proceeds from the sale of investment $274,000. ठीक है, मैं उसको बैलेंस शीट के मुताबिक चला रहा हूँ ताकि हमसे कोई गलती ना। अगर आप बैलेंस शीट को सामने रख के चलते जाएंगे तो आप इसके साथ साथ अदर इन्फॉर्मेशन को रिलेट करते रहेंगे और आप से कोई चीज़ स्किप नहीं होगी। अब सेकेंड चीज़ है बिल्डिंग्स। बिल्डिंग जो है हमारे पास 89 में 1200,000 की थी और 1990 में 1800,000 की, तो हम इसकी कॉस्ट ऊपर देखेंगे। इसका मतलब है कि ये 1200,000 से इंक्रीज करके 1800,000 हो गई, 600,000 का इंक्रीज है। इसका मतलब क्या हुआ कि इस साल 1990 में आपने बिल्डिंग्स के अकाउंट में एडिशन की, यानी आपने और बिल्डिंग परचेज की। इसको जाके हमें ये नहीं पता कि इसके अगेंस्ट उसने पेमेंट की है या पेमेंट नहीं हुई, तो हमें ये इंफॉर्मेशन जो है वो सेपरेटली गिवन होगी यहाँ पे। और हम जाके देखेंगे कि बिल्डिंग्स में जो पहला पॉइंट है वो है न्यू विंग वाज एडेड टू द बिल्डिंग एट अ कॉस्ट ऑफ $600,000। कैश कैश लिखा है, तो इसका मतलब ये हुआ कि हमने $600,000 जो है वो बिल्डिंग अगेंस्ट पे किए। तो हम जाके स्टेटमेंट ऑफ कैश फ्लोज के इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज में आएंगे और वहाँ पर लिखेंगे परचेज ऑफ बिल्डिंग और उसकी अमाउंट होगी $600,000, क्योंकि यहाँ पे कंबाइन करके लिखा है। वहाँ यहाँ पे हम लिखेंगे कैश पेड फॉर द परचेज ऑफ बिल्डिंग, कैश पेड फॉर द परचेज ऑफ बिल्डिंग, और वो $600,000। बिल्डिंग के बाद जो दूसरा अकाउंट हमें नज़र आ रहा है वो है इक्विपमेंट का। इक्विपमेंट जो है वो $774,000 का था और वो 10-11,000 का हो गया। तो इसका मतलब ये हुआ कि इसमें भी एडिशन हुई है। अब इक्विपमेंट में हम जाके देखेंगे वहाँ पे क्या लिखा है। सेकंड पॉइंट में लिखा है न्यू इक्विपमेंट वाज परचेज एट कॉस्ट ऑफ $337,000। आपने जो नया इक्विपमेंट परचेज किया है उसकी कॉस्ट 337 है। हाउ मच कैश इज पेड, $87,000 कैश इज पेड। तो आपने जो पेमेंट किया है वो 87 की, तो 87 आपने 337 की पेमेंट नहीं की, तो आप जो
यहाँ पे इन्वेस्टिंग में लिखेंगे, आप लिखेंगे कि कैश पेड फॉर इक्विपमेंट 87,000 डॉलर। एक और हमारे पास शो हो रहा है इक्विपमेंट विद बुक वैल्यू ऑफ 100,000 डॉलर बस सोल्ड फॉर 92,000 डॉलर कैश। तो ये प्रोसीड्स आई, ये इनफ्लोज है, तो आप लिखेंगे प्रोसीड्स फ्रॉम द सेल ऑफ इक्विपमेंट 92,000 डॉलर। तो आप इसको दोनों को हो सके तो सेपरेटली लिखें ताकि आपसे गलती ना हो। तो जैसे यहाँ लिखा है परचेज ऑफ बिल्डिंग, तो आप लिखें कैश पेड फॉर द परचेज ऑफ बिल्डिंग, लिखें कैश पेड फॉर द परचेज ऑफ इक्विपमेंट, वो अलग सेपरेट हो जाएगा। फिर आप लिखें प्रोसीड्स फ्रॉम द सेल ऑफ इक्विपमेंट, ये जो अभी जैसे हमने देखा कि इक्विपमेंट में 92,000 डॉलर्स की प्रोसीड्स आई हैं, हमने उसको सेल आउट किया। अगेन जाके बैलेंस शीट में देखेंगे कि इसके बाद लैंड है और लैंड में कोई चेंज नहीं, उसके बाद जो है वो ख़त्म हो चुका है। तो इसका मतलब ये हुआ कि लैंड इसका आखिरी अकाउंट था। तो हमने जो जो इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज़ होंगी वो ऑब्वियस है इसी एसेट्स के ही पोर्शन में आपको नज़र आएंगे, वो लाइबिलिटीज़ में नहीं हो सकती। तो एसेट्स क्योंकि हमारी इन्वेस्टमेंट्स होते हैं, तो हमने तमाम इन्वेस्टमेंट जो है उनको कवर कर लिए। और हमने यहाँ पे अब लिखेंगे नेट कैश फ्लो फ्रॉम दी इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज़। तो यहाँ पे परचेज ऑफ बिल्डिंग इक्विपमेंट और इससे प्रोसीड्स फ्रॉम द सेल ऑफ इक्विपमेंट और इन्वेस्टमेंट और फिर इन्वेस्टिंग, तो ये आ गया नेट कैश यूज्ड बाय इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज़ और उसकी अमाउंट हमारे पास नेगेटिव में आ गई 321,000। ऑपरेटिंग एक्टिविटीज़ भी कम्प्लीट हो गई हैं, इन्वेस्टिंग भी कम्प्लीट हो गई, और थर्ड जो उसका पार्ट था वो है फाइनेंसिंग एक्टिविटीज़, कैश फ्लोज फ्रॉम फाइनेंसिंग एक्टिविटीज़। अब हम दोबारा से जाएंगे बैलेंस शीट में। बैलेंस शीट में जो लाइबिलिटीज एंड स्टॉक होल्डर्स इक्विटी है, इसके नीचे अब आपके पास जो है वो फाइनेंसिंग का पोर्शन आ जाएगा। यहाँ पे भी सोचता है कि कहीं लिखा हो शॉर्ट टर्म लोन, करंट लाइबिलिटीज में भी, तो यहाँ पे भी फाइनेंसिंग एक्टिविटी हो सकती है, क्योंकि तो ये जो अकाउंट्स पेबल है या अक्रूड, तो ये ज़्यादातर स्पॉन्टेनियस फाइनेंसिंग में आता है। और अगर आपके पास शॉर्ट टर्म कोई लोन लिया है तो वो आपके पास फिर फाइनेंसिंग एक्टिविटी में आएगा। लॉन्ग टर्म लाइबिलिटीज में आपके पास लिखा है नोट पेबल ड्यू जनवरी 1, 1993, यहाँ पे लिखा है जीरो, यहाँ पे लिखा है ओपनिंग बैलेंस जीरो था और क्लोजिंग में लिखा है 250। इसके बाद लिखा है बॉन्ड्स पेबल ड्यू जुलाई 1, 2003, 750,000 की अमाउंट जो थी वो ओपनिंग में था और क्लोजिंग में 900,000। अब हम जाकर देखेंगे कि क्या हमें कोई प्रोसीड्स मिली है, क्योंकि नोट पेबल के अगेंस्ट तो कोई प्रोसीड नहीं हो सकती। आपने परचेजिंग की है, उसके अगेंस्ट आपने नोट इशू किया, तो उसके अगेंस्ट आपने कैश रिसीव नहीं किया होगा, लेकिन अगर आपने बॉन्ड इशू किया है तो उसके अगेंस्ट प्रोसीड्स जो है वो होंगी। वो हम देखते हैं हमारे पास क्या कोई अदर इंफॉर्मेशन में। तो यहाँ पे जो नोट था वो हमने इक्विपमेंट परचेज किया था और उसके अगेंस्ट हमने नोट इशू किया था, तो इसमें से कैश हमें कोई रिसीव नहीं हुआ। फिफ्थ पॉइंट लिखा है जहाँ पे कि बॉन्ड्स पेबल है, तो वहाँ पे हमारे पास ये फाइनेंसिंग एक्टिविटी है और हमने जो इशू किए है एट पार और हमने 150,000 डॉलर जो है वो रिसीव किए, तो इसमें प्रीमियम कोई नहीं, 150,000 डॉलर है। हम इसको जाके फाइनेंसिंग एक्टिविटी में प्रोसीड्स फ्रॉम इशूस ऑफ बॉन्ड लिख सकते हैं, प्रोसीड्स फ्रॉम इशूस ऑफ बॉन्ड्स आ जाएगा 150,000 डॉलर का। उसके बाद जो दूसरी फाइनेंसिंग एक्टिविटी है वो हम देखेंगे बैलेंस शीट में। स्टॉक होल्डर इक्विटी में कॉमन स्टॉक है 825 था, इंक्रीज हो गया। इसी तरह पेड इन कैपिटल जो था वो 339 था, इंक्रीज कर गया। अगर हमारे पास कोई इंफॉर्मेशन ना भी हो तो हम इसका डिफरेंस लेके दोनों दोनों दो डिफरेंट पॉइंट ऑफ टाइम्स के ऊपर है, तो इनका अगर हम डिफरेंस ले लें पार वैल्यू का पिछली पार वैल्यू से और जो एक्सेस वैल्यू है प्रीमियम जो है जिसे कहते हैं उसका, अगर पिछले से प्रीमियम से ले लें तो डिफरेंस आएगा वो, इसका मतलब है जो हमने जिस अमाउंट के शेयर्स इशू किए। लेकिन हमारे पास अदर इंफॉर्मेशन में ये गिवन है कि हमने ये कितनी अमाउंट के शेयर्स जो है वो इशू किए, तो वो अमाउंट हमें बता रहे हैं कि 259,500। हमने यहाँ पे पहले से लिखा है कि फाइनेंस एक्टिविटी है, इनफ्लो में आएगा, तो हम जाके डायरेक्टली ले देंगे प्रोसीड्स फ्रॉम द इशूस ऑफ कॉमन स्टॉक, प्रोसीड्स फ्रॉम द इशूस ऑफ कॉमन स्टॉक 259,500। इसके बाद हमें याद होना चाहिए कि डिविडेंड जो होते हैं वो फाइनेंसिंग का पार्ट, तो यहाँ पे आपको कॉमन शेयर्स के बाद
ergo आपको कुछ शो नहीं हो रहा होगा। लेकिन ये जो रिटेन्ड अर्निंग्स के जो 2 पॉइंट ऑफ टाइम के बैलेंसेज हैं, यहाँ से इसको भी हम यूज़ करके कि हमारे पास फॉर एग्जांपल अगर डिविडेंड की इंफॉर्मेशन गिवन नहीं है तो हम यहाँ से भी फाइंड कर सकते हैं कि कितना डिविडेंड पे किया होगा। अगर हम इस 498,000 ओपनिंग बैलेंस था, इसमें अगर हम नेट इनकम को ऐड कर लें जो कि यहाँ गिवन होगी नेट इनकम, और यहाँ तक अगर हमारे पास इंफॉर्मेशन होती है इसके नीचे ना होती, और तो हम ये कह सकते हैं कि नेट इनकम में अगर हम ओपनिंग बैलेंस ऐड कर लेते और लेस कर देते हम क्लोजिंग बैलेंस रिटेन अर्निंग का, जो अमाउंट रिमेनिंग आएगी वो हमारी डिविडेंड की पेमेंट होगी। लेकिन हमारे पास क्योंकि यहाँ पे इन्फॉर्मेशन गिवन है तो हम देख सकते हैं कि यहाँ लिखा है कैश डिविडेंड्स 174,000 डॉलर्स। तो हमें ये पता है कि ये फाइनेंसिंग का पार्ट है, तो हम इसे लिखेंगे कैश डिविडेंड्स पेड, और ये अमाउंट रहेगी 174,000 डॉलर। जो ब्रैकेट लगा दिए, ब्रैकेट मतलब है कि इसको माइनस करना, तो ये हमारे पास आ गया नेट कैश प्रोवाइडेड बाय फाइनेंसिंग एक्टिविटीज। तो ये हमारे पास अमाउंट आ गई 235,500, यानी 235,500। अब हमने हमारे पास नेट कैश फ्लो था ऑपरेटिंग से, नेट कैश फ्लो था इन्वेस्टिंग से, और अब नेट कैश फ्लो आ गया हमारे पास फाइनेंसिंग से। इसमें जो प्लस होगा उसको प्लस करेंगे, जो माइनस होगा उसको माइनस करेंगे, और उसके बाद हमारे पास जो है इंक्रीज या डिक्रीज आएगा। इंक्रीज अगर ये पॉजिटिव होगा तो हमारे पास आएगा इन नेट इंक्रीज इन कैश एंड कैश इक्विवेलेंट्स। ये याद रखना है कि इस कैश एंड कैश इक्विवेलेंट्स को नहीं चेंज कर छेड़ते रहना, कैश एंड कैश इक्विवेलेंट्स इसके डिफरेंस को नहीं कहीं पे यूज करते रहना स्टेटमेंट के अंदर। ये कहाँ पे यूज होगा, क्योंकि इसी का डिफरेंस हम निकाल रहे हैं। यहाँ पे अभी चेक भी हो जाएगा कि आपका क्वेश्चन ठीक भी है कि नहीं। तो आपने ये जो प्लस माइनस करने के बाद जो चीज़ आपने डिटरमिन की है, ये आ गया है नेट इंक्रीज इन कैश एंड कैश इक्विवेलेंट्स, ये 164,000। यानी इसका मतलब ये है कि जो आपका क्लोज पिछले साल का जो क्लोजिंग और इस साल का ओपनिंग था, उसमें जो क्या जो इंक्रीज आया इस जो कैश एंड कैश इक्विवेलेंट्स में, वो 164,000 डॉलर। अगर इस अमाउंट को मैं ऐड कर दूं ओपनिंग बैलेंस में, ओपनिंग बैलेंस जो यहाँ पे 318,000 डॉलर्स, तो इसको आ जाना चाहिए आंसर 482,000 डॉलर। अगर ये आंसर 482,000 डॉलर आ जाता है, इसका मतलब है कि आपने क्वेश्चन को सही तरीके से सॉल्व किया है, एटलीस्ट प्लस माइनस आपने ठीक किया है। अगर फॉर्मेट का ख्याल नहीं भी रखा, लेकिन प्लस माइनस आपका जो है वो एक्यूरेट है। और क्योंकि हम इसमें फॉर एग्जांपल ये सप्लायर फॉर परचेजेस था, अगर इसको आउटफ्लो था मैं इसको इन्वेस्टिंग में लिख देता हूँ, और इन्वेस्टिंग आउटफ्लो मैं इसका ऑपरेटिंग में लिख देता हूँ, तो लेकिन एंड रिजल्ट जो नेट इंक्रीज इन कैश एंड कैश इक्विवेलेंट्स था वो सही आएगा, लेकिन क्वेश्चन मेरा जो है वो इनकरेक्ट होगा, करेक्ट नहीं होगा। जो मेरा आंसर था वो तो ठीक होगा, लेकिन मैंने ऑपरेटिंग ठीक नहीं निकाली, इन्वेस्टिंग जो है वो मैंने जो है वो करेक्ट नहीं निकाली। जब ये हमने कंप्लीट कर लिया है तो उसके बाद हमने लिखा है स्केड्यूल ऑफ नॉन कैश इन्वेस्टिंग एंड फाइनेंसिंग एक्टिविटीज। वो कौन सी थी, हमने नोट पेबल जो था एक्सचेंज किया था इक्विपमेंट के अगेंस्ट, तो ये तो कैश क्योंकि नहीं था, इसको हमने उसके बाद ये नॉन कैश ट्रांजेक्शन थी, तो हमने ये सारा स्टेटमेंट ऑफ कैश फ्लो प्रिपेयर करने के बाद उसको हमने नीचे जाकर लिख दिया कि ये अमाउंट थी जो कि नॉन कैश ट्रांजेक्शन हुई। अब इसको हम इन डायरेक्ट रिपोर्ट के थ्रू रिकंसाइल करेंगे। तो सबसे पहले हम लिखेंगे नेट इनकम। नेट इनकम कहाँ से मिलेगी हमें, हमें इनकम स्टेटमेंट में जाना पड़ेगा, और ये लिखा होगा आफ्टर टैक्स नेट इनकम 363,000। इसको जाके हम सबसे पहले लिखेंगे। उसके बाद आपने क्या चीज़ ढूंढनी है, सबसे पहली चीज़ आपने ये देखनी है कि इनकम स्टेटमेंट में कहीं पे नॉन कैश एक्सपेंस गिवन है, जैसे कि डेप्रिसिएशन एक्सपेंस गिवन है, तो ये क्या है नॉन कैश एक्सपेंस, सबसे पहले हमने उसको ऐड कर देना है ताकि ये स्किप ना हो जाए, ऐड कर दें नॉन कैश एक्सपेंस को नेट इनकम में। तो हम इसको ऐड कर देंगे डेप्रिसिएशन को सबसे पहले, इसको हमने डेप्रिसिएशन एक्सपेंस को 102,000 ऐड कर दिया। उसके बाद हम जाएंगे करंट बैलेंस शीट के जो वर्किंग कैपिटल है, यानी करंट एसेट्स और करंट
करंट लाइबिलिटीज, इसको यूज नहीं करना है, कैश एंड कैश हमने यहाँ से स्टार्ट करना है, अकाउंट रिसीवेबल से। तो सबसे पहले जो लिखा है अकाउंट रिसीवेबल लिखा है 89 का बैलेंस 90 का बैलेंस, इनका डिफरेंस जो है, जो डिफरेंस आएगा हमें नज़र आ रहा है कि ये 1990 में ज़्यादा है और 89 में कम है, तो इसका डिफरेंस का मतलब है कि ये इंक्रीज हुए, इंक्रीज इन अकाउंट रिसीवेबल्स। तो यहाँ पे हम लिखेंगे इंक्रीज इन अकाउंट्स रिसीवेबल्स और उसको हम लेस कर देंगे। इसी तरह इसके बाद इन्वेंट्री है, दोनों का बैलेंस देखा है हमने, ये डिक्रीज हुआ है, तो डिक्रीज इन इन्वेंट्री। इसी तरह प्रीपेड एक्सपेंसेस हैं, तो ये इंक्रीज हुए, इंक्रीज इन प्रीपेड एक्सपेंसेस। यहाँ लिखते जाएंगे डिक्रीज इंक्रीज डिक्रीज एड इंक्रीज लेस करंट एसेट्स। करंट एसेट्स जब ख़त्म हो जाएंगे तो उसके बाद हम करंट लाइबिलिटीज में देखेंगे। करंट लाइबिलिटीज में लिखा है अकाउंट्स पेबल और एक्रूड एक्सपेंसेस, और ये अकाउंट्स पेबल डिक्रीज हुए और एक्रूड एक्सपेंसेस इंक्रीज हुए। जो डिक्रीज होगा वो माइनस होगा, जो इंक्रीज होगा वो ऐड होगा। तो ये डिक्रीज और इंक्रीज, डिक्रीज आ गया लेस और इंक्रीज आ गया ऐड। उसके बाद मैंने कहा था आपको गेन या लॉस हो उसको, गेन को लेस करते हैं और लॉस को ऐड करते हैं। उसके बाद हम देखेंगे कि कहीं पे गेन या लॉस तो नहीं हो रहा जो हमने इन्वेस्टमेंट की थी। तो गेन ऑन सेल ऑफ इन्वेस्टमेंट और लॉस ऑन सेल ऑफ इक्विपमेंट, तो गेन की जो अमाउंट है उसको हम लेस कर देंगे और लॉस को हम ऐड बैक कर देंगे। गेन को हम लेस करते हैं और लॉस को हमने ऐड कर दिया, और ये आखिरी उसका अकाउंट था। इसके बाद हमने क्या चीज़ फाइंड की, नेट कैश फ्लो फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटीज, और ये अमाउंट आ गई 249,500। ये रिकनसाइल होनी चाहिए जो हमने डायरेक्ट मेथड यूज़ किया था, वहाँ पे जो हमारे पास नेट कैश फ्लो फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटीज़ आया था जो कि 249,500। इसका मतलब है कि ये दोनों अमाउंट्स रिकनसाइल कर गए हैं, हमने क्वेश्चन जो है वो सही सॉल्व किया। इनडायरेक्ट अप्रोच में अब जो इन्वेस्टिंग और फाइनेंसिंग है उसका जो मेथड है बिल्कुल सेम ऐसा ही होगा, उसमें कोई डिफरेंस नहीं। अगर कोई डिफरेंस है तो सिर्फ ऑपरेटिंग में है। ऑपरेटिंग में हमने यहाँ पे डायरेक्ट सोर्सेज से निकालना होता है, और इनडायरेक्ट मेथड में हमने सिर्फ इंक्रीज या डिक्रीज देखना। गेन ऑन सेल ऑफ इन्वेस्टमेंट, आप सोचते होंगे क्यों हमने इसके अंदर ऐड कर लेस कर दिया, लॉस ऑन सेल ऑफ इन्वेस्टमेंट क्यों ऐड कर दिया। अगर ये हम नहीं करेंगे तो क्या होगा, ये कॉन्सेप्ट्स जो हैं जो इनडायरेक्ट के वो और डायरेक्ट के सेम है, सिर्फ प्रोसीजर का डिफरेंस है। अगर आप वो करेंगे तो आपको समझ आना शुरू हो जाएगा। गेन को हमने यहाँ पे, जबकि हम गेन और लॉस तो डायरेक्ट अप्रोच में लेते नहीं, और इनडायरेक्ट अप्रोच में हमने उसको यूज़ किया, गेन को लेस किया, जो गेन था उसको लेस कर दिया, तो ये तो गेन था, लॉस को हमने ऐड कर दिया। उसकी वजह ये है कि अगर हम ये ना करते तो ये दो दफ़ा यही प्रोसेस हो जाना था। वो कैसे हो जाना था, क्योंकि गेन और इन्वेस्टमेंट का मतलब है आप अगर इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज़ में आए तो आपने यहाँ लिखा है प्रोसीड्स फ्रॉम द सेल ऑफ इन्वेस्टमेंट, ये $274,000 274 के अंदर गेन ऐड है, 274,000 के अंदर 124,000 जो है वो ऑलरेडी इंक्लूडेड है। जब आप इनडायरेक्ट अप्रोच में इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज, कैश फ्लोज फ्रॉम इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज डिटरमिन करोगे तो वहां लिखोगे प्रोसीड फ्रॉम द सेल ऑफ इन्वेस्टमेंट $274,000। तो अगर मैं इसको ये जो गेन हुआ है 124 का, अगर मैं यहाँ ऑपरेटिंग में से इसको लेस नहीं करूँगा तो ये दो दफ़ा काउंट हो जाएगा, ठीक है, ये दो दफ़ा काउंट हो जाएगा। तो उस दो दफ़ा जो डबल काउंटिंग है उसको अवॉइड करने के लिए हम उसको 174,000 को लेस करते हैं। सेकेंडली जो 92,000 यहाँ पे हमने डायरेक्टली लिखा है प्रोसीड फ्रॉम द सेल ऑफ इक्विपमेंट 92, जबकि 100,000 का था, 8,000 इसका लॉस है, ठीक है, और ये भी सब्जेक्टिव है। तो 8,000 जो लॉस है वो यहाँ पे आपने उसको ऑलरेडी कम लिखा है। तो
अगर मैं उसको इनडायरेक्ट अप्रोच में ऐड नहीं करूँगा ऑपरेट इसके अंदर ऑपरेटिंग में, तो ये भी टू टाइम्स काउंट हो जाएगा। ठीक है, तो इसलिए हम उस लॉस को ऐड बैक कर देते हैं क्योंकि ऑलरेडी वहाँ पे कम शो हो रहा है, और जो गेन है उसको लेस कर देते हैं। इसके बाद फिर हमारे पास आ जाता है नेट कैश फ्लो फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटीज। तो इन डायरेक्ट अप्रोच से हमारे पास जो स्टेटमेंट कैश फ्लो बनेगी उसमें ये पहले तो आकर नेट कैश फ्लो फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटीज, और उसके बाद फिर हमने इन्वेस्टिंग सेम प्रोसीजर है और फाइनेंसिंग का सेम प्रोसीजर है, और हमारे पास आकर नेट इंक्रीज इन कैश इक्विवेलेंट्स आंसर भी सेम होगा। तो मुझे उम्मीद है कि आपको काफ़ी हद तक ये समझ में आ चुका होगा, और अगर कोई डेफिशिएंसीज हैं तो फिर उसको इंटरेक्टिव सेशन के अंदर आपको जो बातें समझ में नहीं आई हैं आप उनको लिख लो अपने पास, उसकी एक लिस्ट बना लो क्वेश्चंस की, और फिर हम उसको वहाँ पे एंटरटेन करेंगे। थैंक यू वेरी मच।